एंड ओपन द पेज नंबर 8. पेज नंबर 8 ओपन कर लीजिए सारे बच्चे. डू यू हैव योर स्टेशनरी? आपके पास आपकी स्टेशनरी है ना, पेंसिल, इरेजर, एवरीथिंग. काव्या, काव्य बेटा अपना ये बंद करो, माइक म्यूट करो, माइक म्यूट कर लो, ठीक है. एंड टेक आउट योर जीके बुक एंड ओपन द पेज नंबर 8. आरव बेटा, यू आर गेटिंग माय वॉइस? यस अखिल, वेरी गुड मॉर्निंग टू यू. मैम कौन सी बुक निकालनी है? बेटा जीके की बुक निकालिए. टुडे इज योर जीके पीरियड, यू नो. सारे बच्चे हाँ जीके की बुक निकालो. यस. आरव, लक्ष्य, अखिल, काव्य, पारिस, ओनली इतने स्टूडेंट्स ही आए. ओके नाउ ओपन द पेज नंबर 8. पेज नंबर 8. yes, open the page number 8. yes. okay done. कनक बेटा ये वीडियो ऑन करो. I love birds. birds. I love birds. birds means पक्षी. अगर आपने आसपास देखते हैं, सुबह सुबह मॉर्निंग में देखोगे तो आपको अपने आसपास बहुत सारे पक्षी नजर आते हैं, यानी बर्ड्स नजर आते हैं. अगर आप एक ओपन एरिया में रह रहे हो, क्राउडेड सिटीज में आपको बर्ड्स ज्यादा नजर नहीं आती हैं, है ना. बर्ड्स क्या होती है अखिल बताएंगे. हाँ अखिल, बर्ड्स क्या होती है बताओ, क्या होती है बर्ड्स? देखिए कभी बर्ड्स देखिए, देखिए, हैव यू सीन? क्या होती है बर्ड्स? टेल मी. बोलो. टेल मी. यस स्पीक बेटा. पक्षी. हाँ पक्षी, वेरी गुड. तो इतना सोच क्यों रहे हो? चलिए. सो बर्ड्स, आई लव बर्ड्स. मतलब बनी एंड जो saw many birds at zoo. बनी एंड जो, बनी ने और जो ने बहुत सारी बर्ड्स, यानी डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की जो बर्ड्स होती है वो कहाँ पे देखी? जू में जाके देखी. कहाँ पे जाके देखी? जू में, यानी चिड़ियाघर में. आप लोग कभी चिड़ियाघर गए हो? अगर जो गए हैं बहुत अच्छी बात है, जो नहीं गए हैं आप ये देखिए, अगर आप जू जाएंगे तो वहां पे आपको डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्पीसीज दिखाई देते हैं, यानी एनिमल्स, बर्ड्स. आपको डिफरेंट टाइप के एनिमल्स दिखाई देंगे, बर्ड्स दिखाई देंगे. देन वी आर टॉकिंग अबाउट बर्ड्स, ठीक है. क्योंकि आप डिफरेंट टाइप की बर्ड्स को अपने घर के पास नहीं देख सकते हो, ठीक है. अगर आप अपने घर से बाहर जाते हो तो आपको क्या क्या कौन कौन सी बर्ड नजर आ जाती है? क्रो, पैरट, राइट. पिकॉक नजर आ जाता है कहीं कहीं जहाँ ओपन एरियाज है. ओके कि नहीं? स्पैरो नजर आ जाती है ना. ये सारी बर्ड्स आपको नजर आ जाती है. लेकिन अगर आपको डिफरेंट टाइप की जो बर्ड्स है वो अगर आपको देखनी है तो आपको कहाँ जाना पड़ेगा? जू में जाना पड़ेगा. कहाँ जाना पड़ेगा? जू में. ओके. जू में जाके हमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की बर्ड्स नजर आती है. बेटा बर्ड्स की जो क्वालिटी होती है ना वो भी बहुत अलग अलग होती है, बहुत डिफरेंट होती है. जैसे कुछ बर्ड्स ऐसी होती है ना, जैसे एवरी बर्ड्स लेज एग. सारी चिड़िया अंडे देती है ना. लेकिन कुछ बर्ड्स के एग्स हम लोग भी ईट करते हैं, खाते हैं. यस ईशान एंड निशिता, गुड, यू आर इन क्लास बेटा. नाउ ओपन द पेज नंबर 8 इन योर जीके बुक. ठीक है. चलिए पहले यहाँ पे कुछ एक्सरसाइज है उसे हम कंप्लीट कर लेते हैं. देन वी डिस्कस अबाउट दिस टॉपिक, बर्ड्स के बारे में. बर्ड्स आर एनिमल्स. नो, बर्ड्स अलग होती है, एनिमल्स अलग होते हैं. बर्ड्स आर नॉट एनिमल. ओके डन. बर्ड्स आर नॉट सॉरी एक वेट.
लेट्स कंटिन्यू. Bunny and Joe saw many birds at the zoo. Some sentences about birds are given below. Tick birds if the sentence is correct. आपको यहाँ पे नीचे टोटल 8 सेंटेंसेस गिवन है. इसमें से आपके जो राइट सेंटेंस है यानी कि जो बर्ड्स के बारे में है उसे सही करना है. ओके बेटा, अगर आपका वर्क कंप्लीट है लेकिन उसे एक बार रीचेक कर लो. बर्ड्स आर एनिमल्स? नहीं, बर्ड्स एनिमल्स नहीं होती. बर्ड्स बर्ड्स होती है, एनिमल्स जानवर होते हैं और बर्ड्स पक्षी होते हैं. तो फर्स्ट वाला आपका टिक नहीं होगा. बर्ड्स हैव विंग्स. बर्ड्स के विंग्स होते हैं? बताइए, है ना? बर्ड्स, अच्छा बर्ड्स के विंग्स नहीं होते तो फ्लाई किससे करती है वो? लेग से करती है. यस, बर्ड्स हैव विंग्स. ये वाला सेंटेंस राइट है. बर्ड्स हैव विंग्स. ओके, कैसे फ्लाई करती है बताओ सारे बच्चे, कैसे फ्लाई करती है? यस, जस्ट लाइक दैट. ऐसी तो फ्लाई करती है. यही तो उसके विंग्स होते हैं. अगर आपके विंग्स होते ना तो आप भी फ्लाई करते. अभी ऊपर उड़ रहे होते, क्लास में नहीं होते. ऑल बर्ड्स कैन नॉट फ्लाई. ऑल बर्ड्स कैन नॉट फ्लाई. राइट, ये वाला टिक लगा लो. ये वाला टिक लगा लो. यस, क्योंकि आप नीचे एक ऑप्शन देखो, आई कैन नॉट फ्लाई राइट माई नेम हैन. इसे भी टिक लगा लो. ये वाला मेरा लेफ्ट हो गया है. सेकंड थर्ड वाला भी टिक लगा लीजिए सारे बच्चे. बिकॉज अगर आप नीचे देखिए, आप अपने इसमें बुक में नीचे देखिए, ये यहाँ पे सेंटेंस राइट है ना? इसमें क्या लिखा है? आई कैन नॉट फ्लाई राइट माई नेम. मैं उड़ नहीं सकती, मेरा नाम बताओ. ओके, और वहां पे एक पिक्चर बनी हुई है, उस पिक्चर को देख लीजिए सारे बच्चे. सारे बच्चे देखिए. हाँ, देखा आपने? आई कैन नॉट फ्लाई राइट माई नेम. मेरा नाम बताओ. ठीक है, मेरा नाम लिखो. तो कौन है वो बताओ. ठीक है, जिससे मैं पूछूंगी वही मुझे बताना. ठीक है, तो पता चलेगा आप लोग क्लास में कितना ध्यान दे रहे हो. चलो हम पूछते हैं नव्या से. नव्या, आप अपना माइक ऑन करो. आई कैन नॉट फ्लाई राइट माई नेम. हु इज इट? ये कौन है बताओ अपनी बुक में देख के. हैन. यस, हैन. बिल्कुल सही, राइट. यस आरव, कोई नहीं बेटा, आपको ही पता है, आई नो. हैन, हैन उड़ नहीं सकती है, इसलिए आपको जो थर्ड वाला भी टिक लगाना है. ठीक है, ऑल बर्ड्स कैन नॉट फ्लाई, यहाँ पे टिक लगा लो. ठीक है. बर्ड्स हैव 3 legs. बर्ड्स के 3 legs होते हैं. चलो आरव आप बताओ, बर्ड्स के 3 legs होते हैं? बताओ. मैम मैम क्रॉस. क्रॉस, यानी यहाँ पे आपको कोई टिक नहीं लगाना, क्योंकि बर्ड्स के कितने लेग्स होते हैं बताइए? बर्ड्स हैव टू लेग्स. यस, बर्ड्स हैव 2 legs. वेरी गुड. ठीक है, बहुत अच्छी बात है. माइक म्यूट कर लो आरव. माइक म्यूट कर लिया करो, है ना? यस. देन काव्य, यू टेल मी. नहीं, हाँ, आप बताइए नंबर 5. बर्ड्स ईट विथ देयर बीक. हाँ, बीक क्या होती है बताओ? बीक क्या होती है काव्य? मैम क्या? बीक, बीक क्या होती है? बीक, बीक, BEAKS. बीक क्या होती है बताओ काव्य, बताए? डू यू नो? नहीं पता, कोई बात नहीं बेटा, नहीं मालूम है तो कोई बात नहीं, मैडम बताएंगी. चलिए हम पारिस से पूछते हैं. पारिस आप बताओ, बीक क्या होता है? बर्ड्स ईट विथ देयर बीक. बीक क्या होती है पारिस बताओ? मैम कीड़े. कीड़े? नो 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 नो. बीक क्या होती है? हमें बताएंगे. सांची आप बताओ क्या होती है बीक? सांची बताओ, माइक ऑन करके बताओ. चलो ठीक है, कोई बात नहीं. अभी रुको, पता है सांची? नहीं पता, चलो कोई बात नहीं. चलो इशिता आप बताओ बेटा, बीक क्या होती है? BEAK, बीक. बीक क्या होती है बताओ इशिता? चोंच. वेरी नाइस, बहुत अच्छे, वेरी गुड.
तो आप ये वाला आंसर बताओ, बर्ड्स ईट विद देयर बीक। आपने चिड़िया देखी है ना, उसके आगे एक छोटी सी क्या होती है, चोंच होती है। क्या होती है काव्या, चोंच। वो उससे खाती है ना, तो वो उसी से खाती है। तो ये वाला सेंटेंस क्या है, राइट है। आपने देखी है ना चिड़िया, बर्ड्स देखी है ना। आरव अपना हैंड्स डाउन करो बेटा, है ना, मुझे पता है आपको मालूम है, आई नो। ठीक है, यस। बीक होती है चोंच, तो बर्ड्स ईट विद देयर बीक, तो राइट, बर्ड्स अपनी चोंच से खाती है। अच्छा, और आप लोग कैसे खाते हो, ये हमें बताएंगे लक्ष्य। ह्यूमन बीइंग कैसे खाते हैं, यानी इंसान कैसे खाते हैं, बताओ, लक्ष्य बताओ। हाँ, इंसान कैसे खाते हैं, ह्यूमन बीइंग्स। रुको रुको रुको, लक्ष्य बताएंगे। हाँ, लक्ष्य बताओ। जैसे आप खाना खाते हो ना, तो कैसे खाते हो खाना, बताओ। कुछ सोच रहे हो, जल्दी बताओ। अनुष्का आप बताओ, आप जब आपको भूख लगती है तो आप खाना कैसे खाते हो, पूरा तरीका बताओ। हाँ अनुष्का बताओ। यस, माइक ऑन करो, बताओ। मैम हाँ ओके, टीच। नहीं, राइट प्रोसेस इज, कौन बताएगा, नव्या बताएंगी। चलो नव्या आप बताओ। नव्या, हाँ कैसे खाते हो नव्या, बताओ। हाँ बताओ नव्या। माउथ माउथ से खाते हो, लेकिन शुरुआत कैसे करते हो, सांची आप बताओ। सांची बताएंगी। हाँ, सांची बताओ, बताओ सांची। बताओ, माइक ऑन करो, माइक हाँ ऑन करो। रुको काव्या, वेट करो। हाँ सांची, आपकी आवाज नहीं आ रही बेटा। चलो मैं बता देती हूँ, इसमें हम टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। हाँ आवाज नहीं आ रही। हाँ बिल्कुल सही, यू आर राइट, हैंड्स। अगर आपके सामने आपकी प्लेट है जिसमें आपका डिनर है, लंच है, या कुछ भी है, एनीथिंग, आप कैसे खाते हैं, डायरेक्ट ऐसे तो नहीं खाते ना। ऐसे खाते हो चिड़िया की तरह, खाते हो, नहीं खाते ना। सबसे पहले आप अपने हैंड्स को यूज करते हो। क्या यूज करते हो लक्ष्य, इधर देखो, हैंड्स। हैंड्स से आप बाइट करते हैं, देन बाइट लेते हैं, देन आपके माउथ में जाता है, तब आपके टीथ से उसे आप च्यू करते हैं, तब वो गले में जाता है, तब वो आपके स्टमक में जाता है। तो आप स्टार्टिंग करते हैं अपने हैंड्स से, ठीक है। ओके ओके, नाउ नंबर 6, बर्ड्स ले एग्स। चिड़िया अंडे देती है, जुबैर बताओ। जुबैर नहीं नहीं काव्या, अभी सबसे पूछेंगे बेटा, सबकी बारी आएगी ना। बताओ, चिड़िया अंडे देती है, नहीं देती। अच्छा, तो कौन देता है, काऊ अंडे देती है, वेरी नाइस, है ना। क्यों राधिका का बताइए, चिड़िया बर्ड्स लेज एग्स, बर्ड्स ले एग्स, बताओ। यस बिल्कुल सही, चिड़िया ही तो अंडे देती है, बिल्कुल सही राधिका कर। तो ये वाले पे टिक लगाओ, बर्ड्स ले एग्स। क्यों, हैन के एग्स, डक के एग्स, सबके एग्स होते हैं, क्रो के एग्स, पैरट के एग्स होते नहीं है, उसी में से तो छोटा सा बेबी निकलता है उनका, एग्स देती है ना, तो बर्ड्स एग्स देती हैं। ओके, गॉट इट। चलिए बहुत अच्छी बात है, ध्यान से सुना करो। जुबैर, संध्या आप बताओ, संध्या माइक ऑन करो। डक आर, डक आर बर्ड्स, डक भी बर्ड है, डक भी बर्ड है, डक जो होती है वो बर्ड है। नो नो, नो मैम नो, यस। रुको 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 रुको, अभी कंफ्यूज करेंगे। यस यस काव्य आप बताओ। हाँ बताओ, डक आर बर्ड्स, बताओ। मैम यस यस संध्या, डक्स भी बर्ड्स होती हैं, ओके, डक्स भी बर्ड्स होती हैं। तो ये वाला आपका टिक कर लो, 7 वाला भी टिक करो, 6 वाला भी टिक करो, 5 वाला भी टिक करो। Some birds can swim, some birds can swim,
सम बर्ड्स कैन स्विम, सम बर्ड्स यानी कुछ बर्ड्स स्विम कर सकती हैं। ये हमें गर्भित बताएंगे। स्विम मतलब क्या होता है, सबसे पहले स्विम का मतलब बताओ गर्भित, बताओ। हाँ सर गर्भित बताओ। स्विम, स्विम का मतलब क्या होता है? स्विम का मतलब क्या होता है गर्भित बताओ। बेटा क्वेश्चन इज व्हाट इज द मीनिंग ऑफ स्विम इन हिंदी? SWIM स्विम। बेटा नो, देयर इज नो ऑप्शन, देयर इज नो ऑप्शन। एक सेकेंड। स्विम मीन्स होता है तैरना, स्विम करना, स्विमिंग करना। जैसे आप लोग स्विमिंग करते हैं, काव्य हाथ नीचे करो। जैसे आप लोग पानी में स्विम करते हैं, किस तरीके से करते हैं स्विमिंग बताइए। आपके हाथ इस तरीके से स्विमिंग करी ना आप लोगों ने, इस तरीके से आपके हैंड चलते हैं, देन आप लोग के हाथ इस तरीके से चलते हैं, तो आप लोग भी वाटर में स्विम कर सकते हो। तो कुछ बर्ड्स ऐसी होती हैं जो स्विम कर सकती हैं, जैसे कि डक, डक कैन स्विम। ठीक है, डक आपने देखी है, बतख, बतख पानी में ही स्विम करती है और वो उसमें स्विमिंग करती है। ठीक है, तो ये वाला भी आपका राइट होगा। गॉट इट? ओके, ठीक है, चलिए तो ये आपका कंप्लीट हो गया। आई कैन नॉट फ्लाई, राइट माई नेम। मैं उड़ नहीं सकती, मेरा नाम बताओ। तो ये वाली कौन है चिड़िया? हैन, हैन कैन नॉट फ्लाई। हैन को कभी आपने उड़ते हुए देखा है? वो थोड़ी कोशिश करती है उड़ने की, थोड़ा सा फटफट फटफट करती है, ऐसे ऐसे अपने विंग्स करती है फ्लाई करने की, फिर थोड़ा सा उड़ के फिर वो नीचे ही रह जाती है। वो इतना हार्डली जमीन से सिर्फ इतना उड़ पाती है ना? अगर ये जमीन है तो उससे इतना उड़ेगी बस। ठीक है कि नहीं? तो हैन कांट। बेटा ऐसे ही बहुत सारी बर्ड्स होती है जिनका डिफरेंट डिफरेंट टाइप का रहना। अब पेंगुइन, पेंगुइन भी तो एक बर्ड है, वो आपको कहाँ मिलती है पता है किसी को? पेंगुइन बहुत बड़ी सी बर्ड होती है, उसकी लंबी सी चोंच होती है, ब्लैक कलर की होती है। कोई बता सकता है पेंगुइन कहाँ मिलती है? पेंगुइन, एनीबडी? आरव बताएंगे क्या? बताओगे? अच्छा ठीक है, माइक ऑन करके बताओ। आता है तो ठीक है, वरना मैं आपको बताऊंगी। हाँ बताओ बेटा। मैम माउंट एवरेस्ट। हाँ माउंट एवरेस्ट पे तो नहीं कहोगे, लेकिन ऐसी जगह बोलोगे जो ठंडा एरिया होता है। ठीक है, जहाँ पे बहुत आइज होती है, ठंडा एरिया होता है, वहां पे आपको ये पेंगुइन वगैरह मिलती है। ठीक है, ओके म्यूट कर लो अपने माइक। हाँ अभी ईशान आपसे भी पूछूंगी। ओके, अच्छा ईशान आप बताओ, जो स्वान होती है, स्वान भी एक बर्ड होती है, ईशान यू टेल मी, वो क्या खाती है? पता है आपको? डू यू नो? स्वान एक बर्ड होती है, उसकी चोंच बहुत लंबी सी होती है, पता है क्या खाती है वो? हम्म, बताओ। देखिए आपने स्वान देखी? हाँ हाँ वेरी नाइस, फिशेस भी खाती है, इंसेक्ट भी खाती है, वेरी नाइस है ना? तो बेटा जो बर्ड्स होती हैं वो अकेले ये नहीं है ग्रेन्स खा रही है, उनकी जो खाने की हैबिट होती है वो भी बहुत अलग अलग होती है। ठीक है, जैसे पैरट, पैरट देखा है सभी ने? किसने नहीं देखा? पैरट देखा है ना? पारिस पैरट देखा है? पैरट क्या खाता है सबसे ज्यादा? पैरट क्या पसंद करता है बताओ? पारिस बताएंगे, रुको। हाँ, पैरट, पैरट यानी तोता, तोता को क्या पसंद है सबसे ज्यादा बताओ? देखो सब बच्चे बताना चाहते हैं, पारिस आप बताओ। मिर्ची, वेरी नाइस, यानी कि चिली। काव्या बेटा हाथ नीचे कर लो, थक जाओगी ऐसे। ठीक है, तो पैरेट को सबसे ज्यादा पसंद है मिर्ची, यानी कि ग्रीन चिली। अगर आप उसे दोगे ना तो वो अपनी बीक से तुरंत खा जाता है और उसे बहुत अच्छी लगती है, बहुत टेस्टी लगती है। ठीक है, अब बेटा यहाँ पे एक सेंटेंस लिखा है, सारे बच्चे इसको देखिए नीचे, मैं इसे रीड कर रही हूँ, अपनी बुक में देखो काव्या। सारे बच्चे लुक एट योर बुक। yippee, कैन यू डू दैट? क्या तुम ऐसा कर सकते हो? वो चिड़िया आपसे पूछ रही है और बहुत खुश हो रही है। ए हमिंग बर्ड कैन फ्लाई बैकवर्ड, बैकवर्ड मीन जानते हैं? पीछे की तरफ।
आप लोग जब चलते हो तो आगे की तरफ चलते हो ना, क्योंकि आईज आपकी आगे है, तो आप आगे की तरफ चलते हो। अगर आप गाड़ी से जा रहे हो सॉरी, तो आप आगे की तरफ जाते हो। कभी आपने पीछे की तरफ गाड़ी चलते हुए देखी है? कभी आप लोग पीछे चलते हो? चल सकते हो उल्टा पीछे, है ना गर्वित? उल्टा चल सकते हो? बताओ, नहीं चल सकते ना। अब मुझसे कोई कहे कि आप उल्टा चलो, तो मैं तो गिर जाऊंगी ना धड़ाम, तो चोट लग जाएगी ना, तो गिर जाऊंगी सीधे। सही बात है ना संध्या? नब्बे अपना वीडियो ऑन करो। तो हमिंग बर्ड एक ऐसी चिड़िया होती है जो उड़ती है पीछे की तरफ, यानी वो पीछे को उड़ती है। वाओ, स्ट्रेंज। हमिंग बर्ड, क्या नाम है पक्षी का, चिड़िया का क्या नाम है बर्ड का? हमिंग बर्ड। देखिए आप अपनी बुक में देखिए, हमिंग बर्ड कैन फ्लाई बैकवर्ड्स, यानी वो पीछे की तरफ उड़ सकती है। फॉरवर्ड तो उड़ती है, वो पीछे की तरफ भी उड़ सकती है, तभी तो वो इतनी खुश हो रही है। यप्पी। आपसे पूछ रही है कि आप लोग पीछे की तरफ चल सकते हो? आप लोग नहीं चल सकते हो, लेकिन वो पीछे की तरफ फ्लाई कर सकती है, उड़ सकती है। ओके, डन। चलिए, इसके बाद अपना पेज नंबर 14 ओपन करो। बेटा सारे बच्चे इस पे यहाँ पे ना डेट लिख लीजिए, 14, 10, 20 आज की डेट। दिस इज द डेट, आज की डेट लिखिए सारे बच्चे, राइट डाउन द डेट 14, 10, 20। प्रॉपर तरीका आता है ना डेट लिखने का, देखिए। इसके बाद पेज नंबर 14, काव्या यू नो ना हाउ टू राइट द डेट, सारे बच्चों को डेट लिखना आती है ना। ओपन द पेज नंबर 14, पेज नंबर 14 ओपन करो। हम 2 पेजेस लेंगे आज। पेज नंबर 14, 14, 14। संध्या, अनुष्का, इशिता, ईशान, अखिल, जुबैर, अनुष्का, नव्या, सारे बच्चे ओपन करो और ये हैंड्स डाउन कर लिया करो क्वेश्चन पुट करने के बाद। सारे बच्चे ये हैंड्स, ईशान, इशिता, सांची, पारिस, गर्वित, सारे बच्चे अपने हैंड्स डाउन करो फोन पे। हाँ, नंबर गेम्स एंड मोर, नंबर गेम्स एंड मोर, यानी ये जो पेज है आपको यहाँ पे नंबर्स गेम देखने को मिलेगा और दूसरा एक ऑड वन आउट आपको सीरीज मिलेगी, सॉरी ऑड वन नहीं, आपको सीरीज मिलेगी एक पैटर्न। ठीक है, नंबर गेम्स क्या है? आप लोग लूडो खेलते हैं? कौन कौन खेलता है? सारे बच्चे खेलते हैं ना लूडो? सबको पसंद है, एवरीबॉडी, है ना? लूडो पसंद है, पसंद है ना? जब लूडो में कौन सा नंबर आता है तो आपको बहुत खुशी होती है? हाँ ईशान, आप बताओ, कौन सा नंबर आने पे आपको बहुत हैप्पी हो जाते हो जब आप लूडो खेलते हो? डू यू प्ले लूडो? बताओ। सिक्स आता है तो आप लोग को कितना मजा आता है ना? आता है ना? हाँ, लेकिन अगर वन आए तो मजे नहीं आते। चलो ठीक है, तो यहाँ पे आप लोग देखेंगे नंबर्स गेम। अच्छा ठीक है, अब मैं आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछूंगी। आप लोग मुझे बताना। सबसे पहले मैं काव्या से ही पूछती हूँ, काव्या बहुत परेशान है। काव्या माइक ऑन करो। वीक, वीक यानी होता है पूरा सप्ताह, WEE के वीक। आपको पता है पूरे वीक में कितने डेज होते हैं, कितने दिन होते हैं, बताओ। मैम मैम क्या? एक वीक में कितने डेज होते हैं बताओ। काव्या बेटा ध्यान दिया करो, बहुत ज्यादा केयरलेसनेस है ये आपकी। ठीक है, हाँ नब्बे आप बताओ, एक वीक में कितने डेज होते हैं? बताओ नब्बे। 7, 1 वीक है 7 डेज। ओह ये हाथ बहुत जल्दी ऊपर होते हैं, अभी पूछ। हाँ यू आर राइट बेटा, 7, 7 यू आर राइट नब्या। 1 वीक है 7 डेज, सोचो एक वीक में, यानी कि, और वो 7 डेज कौन कौन से होते हैं? क्यों आ रहा, कौन कौन से होते हैं 7 डेज? नेम देम, नाम बताओ सारे। मैम 365। नो नो नो, आई एम नॉट आस्किंग कि एक साल में कितने होते हैं, मैंने ये पूछा है 1 वीक में जो डेज होते हैं उनके नेम बताइए। मैम मंथ्स। ओहो, नॉट टॉकिंग अबाउट मंथ, डेज, दिन। एक वीक में कितने दिन होते हैं? रुको, वेट, क्वेश्चन ध्यान से सुनो। चलो अखिल तुम्हें पता है? पेंसिल खा ली और खानी है? चलो बताओ, कौन कौन से डेज होते हैं एक वीक में?
जी वेरी सैड, वेरी पुअर, ये पढ़ रहे हो तुम लोग? वेरी सैड। तुम तो इशिता आप बताओ कितने कौन कौन से डेज होते हैं? Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. यस, दीज आर द डेज, ये होते हैं डेज, और 1 वीक में 7 डेज होते हैं, ठीक है? तो 1 वीक हैज 7 डेज। 1 वीक में कितने डेज होते हैं? 7 डेज। इसमें आपको सबसे अच्छा डे कौन सा लगता है? कौन सा अच्छा लगता है? सबसे अच्छा डे कौन सा लगता है? मैं बताऊं? लक्ष्य को कौन सा सबसे अच्छा दिन लगता है? संडे। ट्यूसडे स्कूल की होती है छुट्टी, इसमें आते हैं सबको मजे, ठीक है? चलो, ये तो मैं ऐसी मजाक कर रही थी। तो 1 वीक है 7 डेज। इसी तरीके से यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं, आपको वो फिल करने हैं। ऑप्शंस भी आपके पास गिवन है, ठीक है? आई एम रीडिंग, सारे बच्चे फिल कर लेना पहले। 1, हाउ मच विल इट बी व्हेन युवराज सिंह हिट्स अ सेंचुरी? सारे लड़कों को, सारे बॉयज को बैट बॉल देखना बहुत पसंद है, यानी क्रिकेट देखना, है ना जुबैर? तो अगर युवराज ने सेंचुरी बना ली, CENTURY, सेंचुरी, तो सेंचुरी में कितने रन होते हैं? 100। अभी आरव मैं पूछूंगी, सेंचुरी में कितने रन होते हैं? 100। कितने रन होते हैं सेंचुरी यानी? 100। तो ए सेंचुरी मीन्स 100 रन। तो सारे बच्चे यहाँ पे 100 फिल कर लो। डू इट। 100 जुबैर आपकी बुक में लिखा हुआ है 100 बेटा। हाउ टू राइट 100, 100 100, है ना? ओके, क्वेश्चन 2, हाउ मेनी eggs आर देयर इन अ डजन? डजन मीन्स दर्जन, एक दर्जन। एक डजन में आपके कितनी चीजें होती हैं? 1 डजन में कितनी होती है? काव्य हाथ नीचे करो, अभी समझाने दो, ठीक है? अभी एक बार बच्चे समझ लें। 1 डजन में बेटा 12 होती है। कितनी होती है? 1 डजन मीन्स 12। 1 डजन मीन्स 12। अगर आपकी मम्मी आपके पापा से बोलेंगी कि 1 डजन केले लेके आना बनाना, तो वो कितने केले लाएंगे? अनुष्का बेटा हाथ नीचे करो, अभी मैं समझा रही हूँ, सुनो। अगर आपकी मम्मा बोल रही है पापा से कि 1 डजन केले लेके आना यानी बनाना लाना, तो पापा कितने बनाना लाएंगे? 12। अगर बोल रही है कि 1 डजन पेंसिल ले आना, तो उसमें कितनी पेंसिल आएंगी? 12। अगर बोल रही है 1 डजन एग लेके आ जाना, एग्स, तो कितने आएंगी? 12। गॉट इट? 1 डजन रबर लाने के लिए बोल रही है, तो कितने आएंगी? 12। तो आप लोगों को पता होना चाहिए 1 डजन मीन्स 12। एक डजन में 12 होते हैं। कितने होते हैं? 12। मेरी फिंगर्स को मत देखना, ये तो 10 ही है। 1 डजन में कितने होते हैं? 12। ओके, चलिए इसके बाद नीचे देखो क्वेश्चन 3, हाउ मेनी डेज डज अ ईयर हैव? यानी पूरे साल जनवरी से लेके दिसंबर तक कितने दिन होते हैं? जनवरी टू दिसंबर। चलो मैं ये आरव से पूछ लेती हूँ क्योंकि वो बहुत देर से परेशान है। हाँ आरव, अब बताओ। मैम 365. हाँ 365। ओके, सारे बच्चे फिल करो, काव्या बेटा फिल कर लो। 365। अगर आपसे कोई भी पूछे, ओके पारिस आई नो, सबको मालूम है, सारे बच्चे सुन लो, मुझे मालूम है संध्या को भी पता है, सांची को भी मालूम है, आई नो, ठीक है? लेकिन सुन लो एक बार, यानी एक साल में, 1 ईयर में, 1 ईयर कितना होता है? जनवरी से लेके दिसंबर तक। तो जनवरी से दिसंबर कितने डेज होते हैं टोटल, यानी दिन कितने होते हैं? 365। आपको यहाँ पे दिया हुआ है ऑप्शन, दिस इज द ऑप्शन। ओके, इसके बाद आप लास्ट वाला देखिए, हाउ मेनी मिनट्स आर देयर इन एन आवर? एक आवर में यानी एक घंटे में कितने मिनट होते हैं? एक घंटे में होते हैं 60 मिनट। बेटा सुन लो, पहले सुन लो, समझ लो, फिर मैडम क्वेश्चन पूछेंगी। यानी आप अपनी क्लास देखो, आपकी क्लास कितने मिनट की होती है? 40 मिनट की होती है। फिर आपको 10 मिनट का गैप मिलता है ना, थोड़ा रेस्ट कर लो, फिर आपकी दूसरी क्लास होती है ना? देन तो आप ये देखिए, एक घंटे में, यानी जब पूरा एक घंटा हो जाता है, यानी कि जब 1 से 2 बजता है, तो उसमें आप ये देखिए टिक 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 टिक, कितने मिनट्स होते हैं टोटल? 60 मिनट। कितने होते हैं पारस? 60। कितने होते हैं ईशान निशिता? 60। नव्या कितने होते हैं? 60। 60, 10, 20, 30, 40, 50, 60। 60 मिनट्स, यानी 1 आवर हैज 60 मिनट्स। कितने होते हैं काव्या? 60।
60। संध्या कितने होते हैं? 60। ओके नव्या, लक्ष्य, अनुष्का 60। 60 ध्यान रखना, मैं नेक्स्ट क्लास में क्वेश्चंस पुट करूंगी इसलिए आज सारे समझा रही हूँ। ओके तो फिल इट 60। सारे बच्चे 60 फिल करो। ठीक है, टिक द व्हाट विल कम नेक्स्ट। अब आप ये पिक्चर देखिए, इसमें आपको अपना खुद ही करने का होना है। सन, सीरीज देखो, पैटर्न, पैटर्न देखो बहुत इंटरेस्टिंग है। सन मून, सन मून, यहाँ पे क्या आएगा? मून आएगा कि सन आएगा? नहीं, ये मैं पूछूंगी संध्या से। संध्या बताते, हाँ संध्या आप बताओ। सन मून, सन मून, तो अब क्या आएगा? मून आएगा कि सन आएगा? बताओ संध्या। सन। सन, सारे बच्चे सन पे टिक लगाओ। गुड। अब मैं पूछूंगी जुबैर से। बेटा रुक जाओ, इनसे भी पूछ लेते सारे का। जिसका हो गया है बहुत अच्छी बात है। संध्या माइक म्यूट कर लो, माइक म्यूट कर लो, माइक म्यूट कर लो। जुबैर आप बताओ, सेकंड वाला। जुबैर माइक ऑन करो, माइक ऑन करो जुबैर। हाँ गुड। दूसरा देखो, एप्पल बनाना, एप्पल बनाना, तो क्या आएगा? एप्पल। हाँ अब आएगा एप्पल। काव्या बेटा हाथ नीचे करो, रुको बेटा, मैं पूछ रही हूँ, बार बार हाथ मत ऊपर किया करो। सब बच्चों से एक एक क्वेश्चन पुट करूंगी, ठीक है? चलो ठीक है, अब आप बताओ काव्या। जुबैर आप अपना माइक म्यूट कर लिया करो। हाँ अब बताओ काव्या। फ्लावर ट्री, फ्लावर ट्री, अब क्या आएगा बताओ? मैम फ्लावर। यस फ्लावर, फ्लावर पर टिक लगाओ। डन हो गया, ठीक है? इसी तरीके से मैं लक्ष्य आपसे पूछती हूँ, आप बताओ। माइक ऑन करो, देखो सुनो ध्यान से, इधर देखो मुझे, देखो मुझे, लुक एट मी। बैट बॉल, बैट बॉल, इसके बाद क्या आएगा? पहले मैंने क्या बोला? बैट, वेरी नाइस बेटा, दिस इज कॉल्ड, वेरी गुड, बिल्कुल सही कह रहे हो लक्ष्य, दिस इज कॉल्ड पैटर्न। आपको पैटर्न को ऑब्जर्व करना है, उसके बाद जो नेक्स्ट होगा उसे टिक करना है। गॉट इट? दिस इज कॉल्ड पैटर्न। पैटर्न को ऑब्जर्व करना है, नेक्स्ट वाला टिक करना है, ठीक है? तो आज मैंने आपके यहाँ पे सारे बच्चे डेट लिखो ऊपर, 14, 10, 20, राइट डाउन द डेट। आरव, संध्या, अखिल, ईशा, निशिता, लक्ष्य, एवरीबॉडी। गर्वित, गर्वित आप माइक ऑन करो। हाँ ओके, गर्वित, पिकॉक इज अ बर्ड और पिकॉक इज अ एनिमल, इज एन एनिमल, बताओ। बस बेटा, पिकॉक इज अ बर्ड और एनिमल। बेटा ईयरफोन यूज करा करो गर्वित, अगर आवाज क्लियर नहीं आती है तो ईयरफोन लगा लिया करो, क्योंकि मैं तो बहुत लाउडली बोल रही हूँ। यू आर नॉट गेटिंग माई वॉइस वेरी। हाँ पिकॉक क्या होती है? मोर क्या होता है? चिड़िया होती है कि जानवर होता है? बर्ड, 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 बिल्कुल सही। गर्वित ईयरफोन यूज किया करो, आप लोग को, आपको प्रॉब्लम होती है, फिर आवाज क्लियर नहीं आती है। डन, तो आपके ये 2 पेजेस हो गए कंप्लीट, ठीक है? जो वर्कशीट मैंने भेजी है उसे अपनी नोटबुक में बहुत प्रॉपर तरीके से करिएगा। एक सेकंड लेट मी चेक कितना टाइम रह गया है, फिर मैं आपको आगे का थोड़ा सा समझाऊंगी। सारे बच्चे अच्छे से बैठ जाओ। आयुष्मान वेलकम, बहुत जल्दी आ गए आज आप, क्या बात है? माइक ऑन करो, वेयर आर, क्यों आप बिजी थे? माइक ऑन करके बताओ जल्दी। हमारे घर पे हमारे डैडी का फोन नहीं था मैम, इसलिए लेट हो गए। ओके दैट्स द प्रॉब्लम। ओके बेटा कोई बात नहीं, मैं आपको बता देती हूँ आयुष्मान, मैंने पेज नंबर 8 एंड 14 करवाया है। 8 एंड 14, अनुष्का आप बताओ मुझे। हाँ माइक ऑन करो। हाउ मैनी मंथ्स इन अ ईयर, एक साल में कितने मंथ्स होते हैं? टेल मी। Repeat the question. बेटा क्वेश्चन इज हाउ मेनी मंथ्स इन अ ईयर, एक साल में कितने मंथ्स होते हैं बताओ। एक साल में बताओ, बहुत इजी है। अखिल बताएंगे। नो नो, आपको पता है लेकिन आप नहीं समझ पा रही हो। हाँ अखिल बताओ, एक साल में कितने मंथ्स होते हैं? एक साल मैम, रिपीट द क्वेश्चन।
क्वेश्चन इज हाउ मेनी मंथ्स आर देयर इन अ ईयर? एक साल में कितने मंथ्स होते हैं? 12. यस, वेरी नाइस, 12। एक साल में 12 मंथ्स होते हैं। 1 ईयर हैज 12 मंथ्स। कितने होते हैं? 12। कौन कौन से होते हैं जल्दी बताओ सारे, कौन कौन से होते हैं? विचार प्लीज बताओ। अखिल, सोचोगे बैठ के कौन कौन से मंथ्स होते हैं? वेरी सेड। तुम्हारी तो मुझे किसी दिन, जनवरी. अभी रुको, तुम्हारी क्लास लगानी है किसी दिन, घर ही आना है सीधे, ठीक है? चलो, कौन बताएगा? लक्ष्य बताएंगे। लक्ष्य कुछ नहीं बताते हैं इसलिए। हाँ लक्ष्य बताओ कौन कौन से मंथ्स होते हैं? क्वेश्चन. मंथ्स नेम बताइए आप मुझे। क्वेश्चन इज दिस, टेल मी द नेम ऑफ मंथ। बताओ, बुक में नहीं लिखा है कहीं भी, मुझे बताओ जल्दी बताओ, फिर टाइम ओवर होने वाला है। 7. यस बेटा, रिपीट द आंसर। 7. नो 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 नो, मैं आपसे कह रही हूँ मुझे आप मंथ्स नेम बताओ, आप 7, यू आर कंफ्यूज। यस, हु विल टेल? रेज योर हैंड, आरब को छोड़ के, क्योंकि आरब सारे आंसर देते हैं मोस्टली, ईशा निशिता देते हैं। इसके अलावा और कोई बच्चा बताओ। काव्या भी नहीं देगी क्योंकि काव्या सारे देते हैं। ओके, आयुष्मान लास्ट में आए थे, आयुष्मान बताएंगे। यस आयुष्मान, आप बताओ मंथ्स नेम, सारे बच्चे सुनेंगे। जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर. यस, दिस इज द राइट आंसर, है ना? अखिल क्या हो गया, ऐसे क्यों बैठे हो? हाँ, मैं तो यही बताने वाला था, मैम ने नहीं सुना। राइट। चलो अखिल आप बताओ कौन कौन से होते हैं? हम जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर. हाँ राइट। तो आप इतने कंफ्यूज क्यों हो रहे थे? मुझे पता है आपको मालूम है, आई नो। कंफ्यूज नहीं होते हैं, मंथ यानी होते हैं महीने, जो कि पूरे 12 होते हैं। हाउ मेनी? 12। सबको मालूम है, सारे बच्चे जानते हैं, लेकिन आप लोग कंफ्यूज हो जाते हो मंथ्स में और डेज में। डेज होते हैं दिन, ठीक है, और मंथ होते हैं महीने। ओके, तो अभी कौन सा मंथ चल रहा है नव्या? नहीं नव्या नहीं बताएंगी, काव्या नहीं, अनुष्का बताएंगी। अनुष्का बताओ कौन सा मंथ चल रहा है अभी, बताओ। हाँ, माइक ऑन नहीं हो रहा, अब करो बेटा। मैम, अक्टूबर.